जितना उसका है। लेकिन अगर तुम खामोशी इख्तियार करोगे, सब्र करोगे, तो याद रखो तुम्हारी वो चुप, वो आंसू, वो बर्दाश्त, तुम्हारी फरियाद आसमान पर आवाज बनकर गूंजेगी और दिल दुखाने वाले का सत्यानाश कर देगी। फिर तुम्हारा एक आंसू तुम्हें दुख देने वाले का सत्यानाश कर देगा, उसकी सातों नस्लें तबाह कर देगा। मेरा अल्लाह फरमाता है, जो मेरे लिए सब्र करता है मैं उसे वो कुछ देता हूँ जो वो सोच भी नहीं सकता।